ये त्रिवेणी कंपनी का ट्रिपलेस प्लंजर पंप है, ब्रास हेड में पूरा। और ये CG की 4 HP मोटर है, सिंगल फेस, कास्टिंग बॉडी में है। साथ में R2 की 30 मीटर पाइप है, हैवी ड्यूटी QRC दोनों साइड है, ब्रास की और इधर SS की। ये हैवी गन है। ये इनको टर्बो नोजल चाहिए थी, इनका कंक्रीट का काम है और ये सारे नोजल्स हैं। ये भैया आए हुए हैं, रिव्यू दें भैया अपना एक बार, कैसा लगा आपको? बहुत बढ़िया सेट लगा आपका।